एक बार की बात है। एक छोटे से गांव में एक बहुत ही दयालु किसान रहता था। उसका नाम था रामू काका। रामू काका के पास एक सुंदर सा खेत था, जहां वो हरी सब्जियां और रंग बिरंगे फूल उगाता था। हर सुबह वो अपने खेत में जाकर पौधों को पानी देता और उनसे बात करता था, जैसे वो उसके अच्छे दोस्त हों। एक दिन जब रामू काका अपने टमाटर के पौधों को पानी दे रहा था, तो उसने एक छोटी सी आवाज सुनी, ची ची ची। आवाज ऊपर से आ रही थी। रामू काका ने ऊपर देखा तो एक नन्हा सा नीला पंछी पेड़ की डाली पर बैठा था। वो बहुत ही प्यारा था। उसके पंख नीले आसमान की तरह चमक रहे थे। अरे वाह, कितना सुंदर पंछी है, रामू काका ने मुस्कुराते हुए कहा। पंछी ने अपना सिर झुकाया जैसे वो नमस्ते कर रहा हो। रामू काका को बहुत खुशी हुई। उसने सोचा कि ये छोटा मेहमान भूखा होगा। अगली सुबह रामू काका अपने साथ कुछ दाने लेकर आया। उसने दाने जमीन पर बिखेरे और धीरे से कहा, आओ छोटे दोस्त, ये तुम्हारे लिए है। पंछी पहले तो डरा, लेकिन फिर धीरे धीरे नीचे आया और दाने खाने लगा। रामू काका बहुत खुश हुआ। दिन बीतते गए और ये छोटा पंछी रोज आने लगा। रामू काका ने इसका नाम रखा नीलू। नीलू बहुत ही जिज्ञासु था। वो रामू काका के काम को बड़े ध्यान से देखता रहता। जब रामू काका बीज बोता तो नीलू उसके कंधे पर बैठकर देखता। जब वो पानी देता तो नीलू खुशी से चहचहाता। एक दिन नीलू ने कुछ अजीब सा किया। वो अपनी चोंच में एक छोटा सा बीज लेकर आया और रामू काका के सामने गिरा दिया। रामू काका समझ गया कि नीलू भी कुछ उगाना चाहता है। वाह नीलू, तुम भी किसान बनना चाहते हो, रामू काका ने हंसते हुए कहा। रामू काका ने नीलू के बीज को एक छोटे से गमले में लगाया। हर दिन नीलू और रामू काका मिलकर उस पौधे की देखभाल करते। नीलू अपनी छोटी चोंच से पौधे पर पानी की बूंदें छिड़कता और रामू काका मुस्कुरा कर देखता रहता। कुछ हफ्तों बाद उस बीज से एक सुंदर सा सूरजमुखी का पौधा निकला। जब पहला पीला फूल खिला तो नीलू खुशी से इतना चहचहाया कि पूरा खेत उसकी आवाज से गूंज उठा। रामू काका ने कहा, देखो नीलू, तुमने कितना सुंदर फूल उगाया है। राज, तुम जानते हो कि सबसे खूबसूरत बात क्या थी? नीलू और रामू काका ने एक दूसरे से सीखा था कि दोस्ती में साझा करना कितना अच्छा लगता है। रामू काका ने नीलू को खाना दिया और नीलू ने रामू काका को खुशी और प्यार दिया। अब हर शाम जब सूरज ढलता है तो नीलू और रामू काका अपने सूरजमुखी के फूल के पास बैठते हैं। रामू काका अपनी चाय पीता है और नीलू मीठे गाने गाता है। दोनों दोस्त खुश हैं क्योंकि उन्होंने सीखा है कि सच्ची दोस्ती में देना और पाना दोनों बराबर होता है। और इस तरह एक छोटे से गांव में एक किसान और एक पंछी की दोस्ती की कहानी हमेशा के लिए खुशियों से भर गई। जब भी कोई उस सूरजमुखी को देखता है तो उसे याद आती है कि प्यार और दोस्ती से कितने